मैं मनीषा राजकोट बॉम्बे भिवंडी से बोल रही हूँ। मुझे 30 साल से खांसी हुई थी और प्रवीण भाई के पॉइंट से मुझे बहुत ही खांसी मिट गई है और बहुत अच्छा लग रहा है। और मैं चल भी नहीं पा रही थी, दीवार पकड़ पकड़ के चल रही थी, लेकिन प्रवीण भाई के पॉइंट से मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है। और अभी 2 साल से मुझे खांसी भी नहीं हुई, नहीं तो हमेशा मुझे खांसी रहती थी। थैंक यू सो मच प्रवीण भाई, आपने जो मुझे पॉइंट देके नया जीवन दिया।